Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Trupti and today we are going to see a very interesting poem from English Standard 5 and the name of the poem is Trianti Vonti Gongolop. Isn't it very funny? Yes. In this poem we are going to discuss on one unique bird or insect. इस कविता में हम एक नए पक्षी के बारे में जानेंगे। ये पक्षी बहुत ही अद्भुत है। इसे हम कोई कीड़ा भी कह सकते हैं। So, let's start the poem. There is a very funny insect that you do not often spy. Spy. Here, spy means to see. यह एक बहुत ही अजीब इंसेक्ट है, कीड़ा है, जिसे आपने कभी देखा नहीं होगा. And it isn't quite a spider and it isn't quite a fly. यह कीड़ा स्पाइडर यानी मकड़ी के जैसे भी नहीं दिखता या किसी फ्लाई मक्खी की तरह भी नहीं दिखता. It is something like a beetle and a little like a bee. यह कीड़ा कुछ बीटल यानी झिंगुर, भृंग एक छोटे कीड़े जैसा दिखता है, तो कभी यह बी यानी मधुमक्खी जैसे दिखता है. But nothing like a woolly grub that climbs upon a tree. यह पेड़ पर चढ़ने वाले वूली रेशमी ग्रब छोटे कीड़े की जैसे भी नहीं दिखता. Its name is quite hard one, but you will learn it soon, I hope. इस कीड़े का नाम थोड़ा डिफिकल्ट कठिन है, पर आप जल्द ही इसका नाम बोलना सीख जाओगे. सो लेट्स से बिहाइंड मी. ट्री, ट्री एंटी वॉन्टी, ट्री एंटी वॉन्टी गोंगलॉप. Isn't it very difficult? Yes. Let's see further. It's live on weeds and wattle gum and has a funny face. यह कीड़ा वीड्स यानी जंगली वनस्पति, छोटे पत्ते और वैटल गम यानी पेड़ से निकला हुआ गोंद खाता है और इसका चेहरा बहुत ही मजेदार है. It has a funny face. Its appetite is hearty and its manners a disgrace. Appetite मतलब भूख. इसकी भूख हार्टी यानी फ्रेंडली है, यानी वो कीड़ा सबके साथ फ्रेंडली खुश मिजाज से रहता है. बट इट मैनर्स अ डिसग्रेस. पर उसके मैनर्स आदतें कुछ अच्छी नहीं हैं, चौंकाने वाली है. When first you came upon it, it will give you quite a scare. जब पहली बार आप उसके सामने जाते हो तो वो आपको घूर के देखेगा. क्वाइट अ स्केयर. स्केयर यानी डरावना, वो आपको डराएगा. बट वेन यू लुक फॉर इट अगेन यू फाइंड इट इजंट देयर. और जब आप उसे फिर से देखना चाहोगे तो वो वहां पर नहीं होगा, वो वहां से गायब हो चुका होगा. एंड अनलेस यू कॉल इट सॉफ्टली इट विल स्टे अवे एंड मूव. और जब तक आप उसे धीरे से सॉफ्टली नहीं पुकारते तब तक वो उदास होकर, नाराज होकर आपसे दूर जा बैठेगा. इट विल स्टे अवे एंड मोप. मोप मीन्स उदास होना, फीलिंग बैड. सो ट्राई टू कॉल इट सॉफ्टली. ट्री, ट्री एंटी वॉन्टी, ट्री एंटी वॉन्टी गोंगलॉप. It trembles if you tickle it or tread upon its toes. Tremble means frightened, घबराना. वो घबरा जाएगा अगर आपने उसे टिकल किया, गुदगुदी किया या फिर आपने उस पर पैर रखा. It is not an early riser, but it has a snubbish nose. वो कीड़ा अर्ली राइजर यानी जल्दी उठने वाला नहीं है, पर उसकी नाक
बहुत ही लंबी है। If you sneer at it or scold it, it will scuttle off in shame. अगर आपने उसे घूर के देखा, उसे डांटा, तो वो अपने छोटे छोटे पैरों के साथ शर्म के मारे दूर भागेगा। Scuttle off means शर्म के मारे दूर जाना। But it purr and purr quite proudly if you call it by its name. लेकिन अगर आप इसे उसके नाम से पुकारते हैं तो उसे बहुत प्राउड फील होता है, वो खुश हो जाता है। And offer it some sandwiches of sealing wax and soap. तो चलिए उसे कुछ मोम और साबुन से बने हुए सैंडविचेस देते हैं और उसे पुकारते हैं। ट्री ट्री एंटी वॉन्टी ट्री एंटी वॉन्टी गोंगलॉप। But of course, you haven't seen it, and I truthfully confess. आगे कवि हमसे कहते हैं कि मैं कन्फेस यानी कबूल करता हूँ कि इस प्रकार के कीड़े को आपने कभी देखा नहीं होगा। That I haven't seen it either, and I don't know its address. आगे वो हमसे कहते हैं कि उन्होंने भी कभी इस प्रकार के कीड़े को नहीं देखा और उन्हें सच में उसका एड्रेस यानी पता मालूम नहीं है। For there isn't such an insect, though there really might have been, if trees and grass were purple and the sky was a bottle green. वास्तविक में इस प्रकार का कोई कीड़ा अस्तित्व में नहीं है। हाँ, ऐसा कीड़ा हो भी सकता है अगर पेड़ और घास बैंगनी रंग के होते और आसमान हरे रंग का होता। It's just a little joke of mine, which you will forgive, I hope. ये तो मेरा एक मजाक था। It's a little joke of mine. इस मजाक के लिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ। Oh, try. Tree, tree anti wanty, tree anti wanty gongle up, tree anti wanty gongle up, tree anti wanty gongle up. So children, this was our today's poem, Tree anti wanty gongle up. I hope you enjoy this poem. Please do like, comment and share, and do subscribe to my channel to get more videos. Thank you.